सो हे हेलो गाइस, कैसे हो आप सब लोग गाइस। सो गाइस आज हम आए गाइस इतने टाइम के बाद गाइस। जो हमारे यहाँ पर स्कूल का बहुत सारा काम था गाइस पेंडिंग। जून की छुट्टियों का टीचर्स इतना हॉलीडे होमवर्क देते हैं। सो गाइस हमारे लिए जस्टिस के लिए मांगो अब। सो गाइस एनीवे आज की वीडियो में हम खेलने वाले हैं डेयरी फार्म टाइकॉन। और मुन्ना ये क्या है? ये भैया ये एक ऐसी गेम है जिसमें हमें अपना खुद का डेयरी फार्म खोलना पड़ेगा। और वाह मुन्ना ये तो कमाल सी गेम लग रही है, चलो फिर खेलते हैं। सो गाइस खेलने से पहले मैं आपको एक चीज़ कहना चाहूँगा। सो गाइस जितने लोग हमारी वीडियो देख रहे हैं गाइस इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब करना जरूर करना। सो गाइस पिछली वीडियो पर बहुत कम व्यूज़ आए जब टाइम 0 ने खेला था, और हाँ उन लोगों ने ठीक से नहीं खेला गाइस। चलो गाइस पर अब हम गाइस वापस आ गए, लेजेंड्स आर बैक गाइस अगेन। सो गाइस चलो अब हम आपको निराश नहीं होने देंगे। सो गाइस चलो अब तब तक के लिए हम अपनी गेम शुरू करते हैं। और ये बुढ़ा बुढ़ी आपस में बात कर रहे हैं कि भैया वो बुढ़ी नहीं वो लड़की है एक। और हाँ सही बोला। तो फिर ये देखते हैं आपस में क्या बात कर रहे हैं। और ये हमें अपना डेयरी फार्म संभालने के लिए कह रहे हैं। तो पहले हमें कुछ गाय खरीदनी पड़ेगी। अरे हमारे पास तो भैंसें भी हैं, हमें भैंसें भी खरीदनी पड़ेंगी। भैया पर इस गेम में गाय होती है बस, यहाँ पर भैंस नहीं होती है। और हाँ ठीक है, तो चलो पहले उन्हें चराते हैं अपनी गायों को, और बाद में ऐसे करके हम अपना डेयरी फार्म खोल लेंगे। और हाँ बढ़िया बात है, एक डेयरी फार्म खोलकर बढ़िया खासा पैसा कमाएंगे। और सारा दूध मैं पीजूंगा। भैया सारा दूध आप पी जाओगे तो हम क्या बेचेंगे? और कुछ भी भैया आपको नहीं पीना। और चलो पहले गायों को अच्छे से वो पहले टेक केयर करते हैं। पहले उन्हें मिल्किंग स्टॉल पर खड़ाना पड़ेगा। अरे मिल्किंग स्टॉल्स की क्या जरूरत है, खुली से ऐसे बांध कर दूध निकाल लो। और हाँ सही बोला भैया, पर यहाँ पर ऐसा ही होता है, ये लोग ऐसा ही करते हैं। मिल्किंग स्टॉल्स पर गाय को चढ़ाकर उनका दूध निकालते हैं। और हाँ चलो पहले कुछ काम वाले रखने पड़ेंगे, मिलकर कुछ जो कि दूध निकाल में हेल्प करेंगे। हाँ भैया सही बोला। और हाँ मुन्ना सही बोला। तो फिर चलो ये गाय का दूध धो रहे हैं अभी। चलो फिर बाद में अब ये गाय का दूध धोने के बाद इन 2 गायों को और निकालना है। भैया ये सारा दूध वहाँ इकट्ठा कर देंगे और शोर में। हाँ भैया फिर बाद में हम उसे दूध का बटर या पनीर बनाकर बेचेंगे। और हाँ अमूल की लस्सी बनाकर बेचूंगा मैं। भैया एक बात पता लगी थी कि ग्रैनी का न्यू अपडेट आया जिसमें टैंक आएगा, और ग्रैनी ने टैंक ले लिया नया। हाँ भैया सही बोला। सो गाइस अगली वीडियो में हम गाइस ग्रैनी का टैंक एस्केप करेंगे गाइस। सो गाइस नेक्स्ट वीडियो बस बहुत ही मजेदार होने वाली है ग्रैनी का टैंक एस्केप में। हाँ और चलो ये दूध को अब हम ट्रक से बेचेंगे। भैया पर ट्रक तो खाली पड़ा है, वो लेकर क्या जा रहा है और पता नहीं है, और शायद अभी भरवाना होगा दूध। हाँ चलो फिर ये गाइस अब हम दूध भरेंगे गाइस ट्रक में। हाँ भैया और फिर ये ट्रक गाइस लेकर गया डेयरी फार्म का दूध बेचने। और फिर चलो आगे देखते हैं आगे क्या होगा। ये गायों को तूड़ी डालनी होगी। हाँ तूड़ी मक्की पंजाबी में ये कहते हैं, हम गाइस पंजाब से हैं, हम गाइस तूड़ी कहते हैं ये बिल को। हाँ गाइस सही बोला। सो गाइस चलो गाइस अब हम पहले गाइस फ्रेश मिल्क मेकर प्रोड्यूस करेंगे। भाई ये मिल्क मेकर बनाया हमने। हाँ चलिए मिल्क मेकर बन गया। भैया हमें दूध देता रहेगा ऐसे ही, और हम दूध से पैसे कमाएंगे। भैया कैश आता रहेगा। और अभी 3 रुपए हैं। भाई ये तो स्टार्टिंग है, स्टार्टिंग में कुछ नहीं होता है, फिर बाद में गाइस आगे जाकर बढ़िया होता है। और हाँ सही बोला मुन्ना। और चलिए ऐसे पैसे आ रहे हैं, फिर बाद में उन पैसों से और गाय खरीदेंगे और दूध आएगा। भाई मिल्किंग स्टॉल्स भी उड़ाएंगे और दूध वाली मिल्कर्स भी लेकर आएंगे। और हाँ पैसा ही पैसा होगा मुन्ना तेरे भैया के पास। तेरा भैया एक लैम्बोर्गिनी लेगा बेचकर। भैया लैम्बोर्गिनी में हम साथ में घूमेंगे दोनों भाई। ओए अरे पैसा पैसा। और मुन्ना भी गाना मत गा, अभी पहले काम कर ले। भैया पहले से अपग्रेड कर लेते हैं। और चल अपग्रेड करने से तो बढ़िया हो गया। चल पैसे अब और आएंगे, बटर मेकर भी है, मक्खन मेकर। हाँ भैया सही बोला। और मुन्ना गाय खरीदनी पड़ेगी का। भैया चलो पहले पैसे कलेक्ट कर देंगे। और रुक जा पहले आसपास का देख लेते हैं, आसपास क्या हो रहा है। भैया आसपास कुछ नहीं है, आसपास तो खेत है बस। वहाँ पर हम गोबर कहाँ फेंकेंगे? और गोबर कहीं और फेंक दे मुन्ना। हाँ भैया सही बोले, फिर उसकी पाथी बनाकर अरे चूल्हे में लाएंगे। हाँ सही बोला मुन्ना। भैया चलो एक नई गाय खरीद दिया अभी। और भी देखते हैं, और भी अपग्रेड कर लेते हैं अपने यहाँ पर। हाँ दूध का वो ऐसे ही बनता रहेगा। हाँ मुन्ना ऐसे ही। और फिर चलो अभी ये फ्रेश मिल्क मेकर को भी अपग्रेड कर देते हैं। और अपग्रेड हो गया, चल अपग्रेड लेवल अगर हाई कर दिया तो फिर हमारे पास और पैसे आएंगे। भैया चलो पैसे कलेक्ट किए अभी भैया। हाँ मुन्ना चल और कर और अपग्रेड कर, इससे और जितना अपग्रेड करेंगे गाइस इससे उतना ही पैसा आएगा हमारे पास। और हम अंबानी बनेंगे, अंबानी अपना को गरीब समझेगा। हाँ भैया सही बोला।
और हाँ चल, और चल ये पर फिर पैसा आ गया, चल अपने पास। और चलो और एक गाय देखते हैं खरीदने के लिए। हाँ भैया पहले देखेंगे, पहले ये सब देख लेते हैं। और बटर मेकर आ गया मुन्ना। हाँ भैया सही बोला, बटर मेकर। और चलो अब हम मक्खन बनाएंगे बढ़िया खासा और पैसा आएगा अपने पास। हे भैया उस पैसे से हमारी मौजे मौजे हो जाएंगी। और मुन्ना मौजा मौजा। हे भैया चलो पहले एक नई गाय खरीद दिया अभी हमने। और चलो मिल्क स्टॉक्स भी बढ़ाने पड़ेंगे। एक टाइम पर बस 2 गायों का दूध निकलता है, फिर बाद में भाई हम बस बहुत सारे लगा लेंगे, फिर गाइस बहुत सारी गायों का दूध एक साथ निकलेगा। हाँ गाइस इससे हमें गाइस बहुत सारा फायदा भी होगा गाइस। हाँ बहुत सारी गायों का दूध गाइस एक साथ निकल जाएगा। पहले मिल्क स्टॉक बढ़ाएंगे, पहले गाइस पैसा कलेक्ट करते हैं गाइस। हाँ भैया ऐसी पैसा कलेक्ट करके हम गाइस और भी गाय खरीदेंगे। और हाँ गायों का पूरा फैक्ट्री खोल देंगे यहाँ पर। ये भैया ये दूध की फैक्ट्री है, गायों की नहीं है। और गायों की पूरी कंट्री बना देंगे यहाँ पर। हाँ भैया उस देश का नाम होगा काउलैंड। और काउलैंड भला कौन सा नया देश आ गया, इसमें बस कल्ली गाय रहती है और क्या रहता है। हाँ चलो फ्रेश मिल्क मेकर भर दिया, चलो ये अपग्रेड कर दिया से, चलो। हाँ चल हे भैया ऐसे पैसे कलेक्ट करते हैं और इसके 1000 पैसे आ रहे हैं अब तो। हाँ भैया पैसे ऐसे बढ़ते रहेंगे, टाइम के साथ पैसा ऐसे बढ़ता रहेगा। हे भैया पैसा ही पैसा होगा सब हमारे पास। और हाँ तेरे मुन्ना के पास पैसा ही पैसा होगा। हे भैया चलो आगे देखते हैं। और चलो ऐसे भरता रहे पैसे मुन्ना। हाँ भैया ऐसे ही भरते रहते हैं। और चलो एक नई गाय भी खरीद लेते हैं। हाँ भैया एक नई गाय खरीद ली साथ में। और ट्रक भी आ गया, चलो दूध लेने। हे चलो ट्रक में दूध चढ़ा दिया। और हाँ दूध भी कर टकड़ा बनेंगे, है कर्ड भी बेचेंगे। और हाँ पहले फ्रेश मिल्क मेकर बना लेते हैं भैया, क्रीम भी बनाकर बेचेंगे, बटर भी। और हाँ मुन्ना सही बोला। सो गाइस ये गाइस पिंड की पावर। हाँ पिंड में ये सब होता है गाइस। हाँ खेतों पर भी गाइस चारा लाना होता है गाइस। हाँ चारों तो पर गायों के सामने पड़ा हुआ है। और अब देखते हैं ये भाई स्टॉक्स बढ़ा लेते हैं, चलो। हाँ और मिलकर भी हायर करें क्या, ये भैया देख लेते हैं एक बार। हाँ चलो हायर भी कर दिया एक और। हाँ चलो ये भैया चलो हो गया। हाँ भैया चलो ऐसे करना है। और चलो मुन्ना फिर अब आगे देखते हैं आगे क्या होगा। ये भैया बटर मेकर को और भी अपग्रेड करना पड़ेगा। अपग्रेड करने के साथ साथ पैसा भी बढ़ता रहेगा। हाँ भैया जितना पैसा हम इस पर लगाएंगे इतना पैसा ये हमें देगा। और हाँ मुन्ना सही बोला। ये भाई चलो और अपग्रेड करते हैं बटर मेकर को और मिल्क वाले को भी करते हैं, फिर मिल्क वाले से ज़्यादा पैसा आएगा। हाँ भैया सही बोला। और चलो पहले एक और गाय लेकर आते हैं। हाँ भैया चलो और एक गाय मिल्क स्टॉक भी बढ़ा लेते हैं और गाय मिल्किंग स्टेशन का भी अपग्रेड कर लेते हैं, मिल्क स्टेशन जो हमारा। हाँ भैया सही बोला। और चलो से भी अपग्रेड कर लेते हैं फ्रेश मिल्क मेकर को। हाँ भैया सही बोला, चलो ये तो अपग्रेड हो गया भैया। हाँ चलो फिर ये गाइस ऑफिस है हमारा, फिर यहाँ पर हम सारे बिजनेस का वो देखते हैं। हाँ भैया सही बोला। ऐसे करके हम गाइस बहुत सारा दूध बेचकर माला माल बनेंगे, भंगड़ा करेंगे और ट्रैक्टर भी ले लेंगे, ट्रैक्टर चलाऊंगा। ट्रैक्टर पर भैया मॉडिफिकेशन भी करेंगे स्कल वाली। हाँ भैया सही बोला। और चल एक गाय खरीदते हैं नई अभी, चल एक नई गाय आई है अभी। और स्टॉक्स देते हैं अभी नहीं, अभी इतने पैसे नहीं है स्टॉक्स बढ़ाने के लिए, स्टॉक्स भी भैया महंगे होते रहते हैं। और हाँ मुन्ना सही बोला। और चल बटर मेकर को अपग्रेड कर। हाँ भैया सही बोला, चलो बटर मेकर अपग्रेड हो गया। हाँ चल और से फ्रेश मिल्क मेकर को और नहीं अभी नहीं करना। हाँ भैया सही बोला, चलो ऐसे ही अब हम पैसा कलेक्ट करते हैं इनसे। हाँ चलो ये भैया ये अब आगे देखते हैं आगे क्या होगा। और ये नया फार्म खोलने के लिए कह रहे हैं, चलो फिर नया फार्म खोलते हैं मुन्ना चलो। ये भैया पर हमें टेस्ट पास करना होगा एक भैया, इसमें हमें गाय का दूध निकालना पड़ेगा। और चलो तेरा भैया एक्सपर्ट है इसमें, तेरा भैया फौजी था पर दूध खुद निकालता था मैं भैंस का। एक भैंस ने आपको लात हुई मारी बापर और मैंने चुप कर जा भी। ये भैया चलो अब आगे देखते हैं। और चलो ये गाय हंस रही है गाय, चलो। और चलो हमें तो दूध निकालने से मतलब है, चाहे हद से चाहे कुछ भी करे। भैया गाय ने सिर पर क्राउन पहना हुआ है, ये मक्खी काउ की रानी होगी और उसने एक टैटू बनवा रखा है। ये भाई गाय भी टैटू बनवाती है क्या? हाँ मुन्ना मेरे ख्याल से बनवाती होगी। ये भाई चलो पैसे मिल गए, डायमंड भी मिल गया, चलो। और चल मुन्ना आगे देखते हैं, आगे देखते हैं क्या होगा। हाँ भैया चलो अब शायद हमें फॉर्म खोलना पड़ेगा मुन्ना, टेस्ट तो पास हो गया भैया, चलो।
और चलो अभी एक नया बार खोल लिया हमने भैया, स्टार्टिंग से शुरू करना पड़ेगा। और हाँ मुन्ना सही बोला। हाँ तो ये हमारे हेल्पर्स हैं, ये जो यहाँ पर खड़े हैं ये करेक्टर से। ये भैया चलो ये हमारे हेल्पर्स हैं। चलो और चलो अपग्रेड करते हैं इस मिल्क मेकिंग मशीन को। और चलो फिर आगे देखते हैं। और चलिए गाय चढ़ेगी अब। और स्टॉक्स नहीं बढ़ाना अभी। ये भैया सारा कुछ स्टार्टिंग से हो रहा है मेरे ख्याल से। और नया फार्म खोल रहा है तभी स्टार्टिंग से हो रहा है। हाँ भैया सही बोला। चलो अब आगे देखते हैं और अपग्रेड करते हैं इसे। चलो और चल पैसे खरीद, पैसे ले मुन्ना, पैसे लेकर आ और एक नई गाय लेकर आ। हाँ भैया पहले इन्हें अपग्रेड करूँगा ताकि पैसा ये थोड़ा ज़्यादा दे दे। और 150 रुपये आ गए। ये भैया चलो इसे दोबारा से लगाते हैं। और चल 240 रुपये आ गए। और देखते हैं अब। भैया अभी गाय नहीं लेनी, अभी पैसे नहीं हमारे पास इतने हैं। हाँ वरना सही बोला, गाय नहीं लेनी अभी। ये भैया चलो ले लिया। चलो आगे हमारी गाय माता। ये भैया हम गाय को पूरा देश बना देंगे गायों का। काऊ लैंड होगा जिसका नाम। और गाँव माता हमारी। ये भैया हमें भैंस से भी लेकर आनी है, भैंस मस्सी हमारी। और हाँ मुन्ना सही बोला, भैंस मस्सी। ये भैया चलो क्लेम करते हैं पहले ये सब। और क्लेम और चलो हो गया मुन्ना। भाई चलो इसे अपग्रेड करते हैं। और चल मुन्ना पैसा आ रहा है अभी बहुत है। और काओ कॉइन, इसका क्या काम होता होगा मुन्ना? ये भैया पता नहीं कोई अलग टाइप का काओ कॉइन होता होगा। और ये क्या जारी नाम का नया करैक्टर मिला है। ये भाई ये शायद हमारा काम संभालेगा। चलो इसे देखते हैं क्या काम करना है और देखेंगे। अभी पहले पैसा कलेक्ट कर मुन्ना। हाँ भैया सही बोला। और चल ये सब कर, पैसा कलेक्ट कर मुन्ना अभी। हाँ मुन्ना ऐसे कर। ए भैया चलो 1K पैसा आ गया। और काश हमारे 1K सब्सक्राइबर होते। हाँ भैया पर हमें अपनी आर्मी पर पूरा भरोसा है, कॉर करोलीज आर्मी पर। ये 1K सब्सक्राइबर हमें जल्दी कर देंगे। और मुन्ना अभी चल रहा, अभी डेयरी फार्म को संभालना है, यूट्यूब छोड़। हाँ भैया सही बोला। चलो पैसा कलेक्ट करते हैं भैया भैया। और पैसा ऐसे कलेक्ट करना है। और 400 और 1000। ये भाई चलो इसे अपग्रेड करना होगा बटर मेकर को। और चल पहले गाय खरीदते हैं मुन्ना। ये भाई एक गाय, 2 गाय खरीद लिया मुन्ना हमने। हाँ भैया स्टॉक्स भी बढ़ाने अभी। और हाँ चल बटर मेकर को भी अपग्रेड कर दिया हमने। बटर भी आ रहा है भैया। हाँ सही बोल रहा मुन्ना। हाँ भैया और चल ये और अपग्रेड कर दिया हमने 2.4K रुपीज़। भैया चलो पैसा तो बहुत हो रहा है हमारे पास। हाँ तेरा भैया तो करोड़पति बनेगा मुन्ना। हाँ भैया सही बोला, करोड़पति बनकर हम पूरा देश ही खरीद लेंगे। और मुन्ना चल अभी ये सब काम छोड़। भैया और क्या चाहेगा? और चल पर ऐड देखनी पड़ेगी इसके लिए। चल ऐड देख ली मुन्ना। चल कैश भी मिल गया हमें। और चल गाय खरीदते हैं उसके साथ एक। भैया चलो खरीद ली गाय हमने तो। और चल ये स्टॉक्स भी बढ़ाने पड़ेंगे हमें, मिल्कर्स भी बढ़ाने पड़ेंगे। और ये मिल्क स्टेशन को भी अपग्रेड करना पड़ेगा। ये भैया चलो अपग्रेड कर दिया। और 8K रुपीज़। वाह भैया इतना सारा पैसा। और मुन्ना पैसा बहुत है तेरे भैया के पास, पैसा ही पैसा है भैया हमारे पास तो। हाँ मुन्ना सही बोला, तेरा भैया एक लंबोर्गिनी लेगा भैया। हाँ भैया सही बोला। और चल मुन्ना आगे देखते हैं। हे ये क्या है? जेरी को कुछ काम देने के लिए कह रहे हैं ये। और हाँ चल देखते हैं मुन्ना क्या कह रहे हैं। ये भैया ऐसे ऑटोमेट कर देते हैं, जेरी हमारा सारा काम कर देगा। और तब ये जेरी हमारा सारा काम करना है, मगर ये नॉक करे जेरी हमारा। हाँ भैया चलो ये नॉक करे हमारा। चलो फिर अपग्रेड करते हैं मिल्क मशीन को। हे भैया चलो पैसा भी कलेक्ट करना है। और चल मुन्ना पैसा भी कलेक्ट हो गया भैया, पैसा बहुत हो गया। चलो आगे देखते हैं मिल्क फार्म में और क्या काम है। और चल काऊ खरीदते हैं एक मुन्ना। ये भैया काऊ तो आ गई। चलो और मिलकर भी हायर करते हैं। और ये मिल्क स्टेशन भी अपग्रेड करते हैं साथ में। हाँ भैया चलो अपग्रेड तो हो गया। चलो हाँ मुन्ना आगे देखते हैं आगे क्या करना है। हाँ भैया देखते हैं। वो 6.4K रुपीज़। और चल मुन्ना बढ़िया बात है। चला अबे चलो पैसा तो बहुत आ रहा है। हाँ मुन्ना पैसा पैसा। और तेरे भैया के पास होगा पैसा जितना हो सके उतना। अब भैया दुनिया का सारा पैसा आपके पास ही आ जाएगा मिल्क फार्म से। और चल मुन्ना आगे देखते हैं अभी आगे क्या करना है।
हाँ भैया बटर मेकर। और हाँ मुन्ना सही बोला, बटर मेकर ले लेते हैं और भैया इसे भी ऑटोमेट कर देते हैं। अब दोनों पर जारी संभाल रहा है और जारी अब हमारा सारा काम संभालेगा, पैसा हमें खुद ला कर देगा जारी। और ये देखते हैं बॉक्स के अंदर से क्या मिला है। और बटर मेकर मशीन एक और जारी भी का कार्ड मिला है। तो भाई चलो इसे बिल्ड भी कर देते हैं चीज़ मेकर को। और चल चीज़ मेकर को वो कर देते हैं। हाँ भैया चलो इसे अपग्रेड कर देते हैं। और चल मुन्ना अपग्रेड हो गया चलो। हाँ भैया चलो ऐसे करके अपग्रेड कर लेते हैं और आगे देखते हैं आगे क्या है। भाई साहब इतना कुछ है और क्या है मुन्ना ये सब अपग्रेड कर लेते हैं। और 2.4 मिलियन और मुन्ना मैं कहीं सपना तो नहीं देख रहा। ए भैया पैसे ही पैसे हमारे पास तो। और गायों की पूरी लाइन लगा दूंगा यहाँ पर। तो भाई गाय भी पर मिलियंस में आ रही है और कुछ नहीं होता मुन्ना। हाँ चल ऐसे करके खरीदते हैं। हाँ भैया चलो अब आगे देखते हैं आगे क्या होगा। आगे देखते हैं मुन्ना और अपग्रेड कर से। हाँ भैया सही बोला और अपग्रेड कर से फ्रेश मिल्क मेकर को है भाई अपग्रेड हो गया चलो। और मुन्ना अपग्रेड करना है ऐसे ही ये भैया बटर मेकर को भी अपग्रेड कर लेते हैं। हाँ मुन्ना सही बोला भैया फ्रेश मिल्क मेकर को भी है और कर दिया मुन्ना। हाँ भैया चलो ऐसे ही करते हैं 2.4 के। और चलिए चीज़ इस बुढ़े को अच्छा लग रहा है। ये भैया ये अपने ग्रैंडपा को अच्छा टीचर कह रही है। वहाँ चलिए तो हमारा भी टीचर हो गया। इस टीचर ने हमारे पास पैसा बहुत बढ़ाया है। ये भैया एक और मिल्किंग चैलेंज करना पड़ेगा, एक और फार्म बनाना पड़ेगा। हाँ मन्ना चल बनाते हैं। भैया पहले गाय का दूध निकालना पड़ेगा और चल निकालते हैं। और गाँव मत चल दूध दे। ये भैया गाँव ने क्राउन पहना हुआ है और की ये शायद गायों की रानी होगी। हाँ भैया सही बोला गायों की रानी है। और चल मुन्ना आगे देखते हैं। हमने मिल्क कर लिया मुन्ना। हाँ भैया चलो रिवॉर्ड भी क्लेम करते हैं। और काओ कॉइन और भी है ये भाई एक और नया करेक्टर का वो मिला है। और चल मुन्ना बढ़िया बात है ये तो। हे भैया चलो आगे देखते हैं अब आगे क्या होगा। हम फार्म की तरफ बढ़ रहे हैं और चलो फार्म पर देखते हैं और क्या काम है। हे भैया चलो अब हम यहाँ पर वापस आए हैं और नहीं ये तो वही नया वाला फार्म है। हाँ भैया चलो इस नए फार्म को भी बिल्ड करते हैं अब। और चलो करता है मुन्ना चलो भैया शुरू करते हैं। सो गाइस चलो आज की वीडियो के लिए गाइस इतना रखते हैं गाइस। ये फार्म नेक्स्ट वीडियो में बिल्ड करेंगे। सो गाइस नेक्स्ट वीडियो में तो हमने करेंगे टैंक एक्सक्यू करना है। सो गाइस अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी तो इसे लाइक और सब्सक्राइब करना जरूर करना। तब तक के लिए गाइस मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय। सो गाइस तब तक के लिए बाय बाय।